हेलो मेरे दोस्तों। कैसे हो आप लोग? फिलहाल तो सब मस्त होंगे। पहले आपको लुक दिखाता हूँ भाई। स्वराज का लुक देखो। भाई थोड़ा मोबाइल लैग कर रहा है आज। टायर देखो गाइस, पुराना टायर है मगर थोड़ा चौड़ा है भाई, मतलब कि थोड़ा बड़ा है, बिग साइड का है। तो आज वीडियो होगा तबाही, क्योंकि हम चलने वाले हैं कुछ ऐसे रास्ते से जो अभी हम कभी गए नहीं हैं उस रास्ते पे। तो ट्रैक्टर से तो नहीं चलेंगे गाइस, ट्रैक्टर अपनी यहीं रहेगी, अपनी थार से चलेंगे। थार का भी लुक दिखाते हैं आपको। तो देख सकते हो, कैमरा पहले सही से कर लूँगा इस ये आपको एक चीज़ का या अच्छा ये वाला देख, लुक चेक करो गाइस, थार का लुक चेक करो। ये तो इसका टायर लग रहा है ज़मीन में है भाई, ज़मीन जैसे धंस रहा है इसका टायर। लो भाई लड़ गया थोड़ा सा। अबे कैमरा एंगल सही कर पहले। अबे भाई झटका ले रहा है अपना। बत्ती ऑन कर दूँ क्या? ऑन है, ये ऑन वाला है। तो ट्रैक्टर इधर ही खड़ा कर दिया, अब चलते हैं। ओके लेट्स गो। कैमरा एंगल चेंज करता हूँ पहले। कुछ ऐसे रास्ते से चलूँगा भाई जो अभी तक हमने कभी गया नहीं उस रास्ते पे। अबे यार आज मूड ख़राब हो रहा है, पता नहीं क्या मोबाइल में बहुत ज़्यादा लैग हो रहा है। देखो अब कैमरा नहीं सही लग रहा है साला। तो चलते हैं गाइस, स्टार्ट करते हैं ब्लॉग। हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? फ़िलहाल तो सब मस्त होंगे। तो इस ब्लॉग में आपका सबका स्वागत है। तो चलेंगे आज ऐसे रास्ते से जो मैंने अभी तक कभी गया ना उस रास्ते पे। ओके तो भाई बंद करता हूँ इंडिकेटर। तो स्पीड चेक करो। भाग नहीं रही है, कुछ प्रॉब्लम है। कुछ तो प्रॉब्लम है भाई, स्पीड नहीं ले रही है। हमें ट्रैक्टर से ही जाना पड़ेगा क्या? चेंज करता हूँ पहले, देखो इधर बगल क्या होता है। इधर थोड़ा स्टीयरिंग कम काम कर रहा है। मेरी जिंदगी हो। तो देख सकते हो टायरिंग का स्पीड भी देखो। अब क्या गड्ढा है भाई, यहाँ पे टाली फंस जाएगा तो निकलेगा ही नहीं। अबे बे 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 बे। तो गाइस यही वो रास्ता है जिस रास्ते को मैं आपको बता रहा था। तो यहाँ इतना ख्याल से चलना पड़ेगा ना ग्रो, थोड़ा सा इधर उधर हुआ तो हम पहाड़ी के नीचे जाऊंगा सीधा। तो हमारा स्टीयरिंग भी काम नहीं कर रहा है, तो ध्यान से हम चलेंगे और इतनी स्लो चलेंगे। ओके इंडिकेटर देखो भाई, क्या तगड़ा इंडिकेटर है।
देख सकते हो बगल में समुद्र है हमारे। अबे भाई गलत रास्ता पकड़ लिया। अभी थोड़ा और ऊपर जाना है हमें। तो भाई देख सकते हो उतर गया अपनी थार नीचे। अब कुछ दूसरा रास्ता देखना पड़ेगा, कहाँ से चलना है हमें। अबे इधर भी एक रास्ता है, चलते हैं इधर से, देखते हैं क्या माहौल। यार रास्ता गया उधर, मैं इधर देखते हैं इधर क्या सीन है। ये लगता है भाई पूरे गेम को क्या कहते हैं, ओ भाई पुल की तरफ आ गए क्या हम। वाह पुल की तरफ आ गए हम। अब इधर से देखोगे शहर भी दिखेगा अपना। देखो गजब पॉइंट पे आ गए ना। अब थोड़ा ऊपर चढ़ने की कोशिश करेंगे उस वाले लोकेशन पे। एक बार गाइस हमने यहाँ पे ट्रैक्टर फंसा दिया था अपना। रास्ता तो देख सकते हो आप, क्या रास्ता है भाई। पहाड़ों में फंसे हम, पहाड़ों में फंस गए हम। अभी और ऊपर जाइएगा। अभी भाई फिर से वही व्यू आ गया। तो ले चलते हैं अभी और पहाड़ों दिखाते हैं। अरे भाई अबे भाई गया होता अभी गाड़ी। लाइट को ऑन करना पड़ेगा हमें। लाइट को ऑन कर दिया हमने। वाह क्या व्यू है यार, क्या व्यू है यहाँ, तगड़ा। मेरी जान अभी और ऊपर जाना है भाई, कितना ऊपर जाएंगे आज हम। तो चलते हैं और ऊपर। ट्रैक्टर लाए होते तो गाइस तगड़ा व्यू आता ना। अबे भाई बच गए, बच गए। अबे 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 रुक जा रुक जा रुक जा, ब्रेक भी नहीं लग रहा है। यहाँ से देख सकते हो यार क्या खाल है भाई, क्या खाल है यार। यहाँ से देख सकते हो आप। बच गए भाई साहब। देखो थार की देखो भाई चक्का का निशान कैसे बना है, टायर्स का निशान। हमारे यहाँ चक्का बोलते हैं इसे, चक्का। चक्का ढेले वेले भी बोला जाता है, हम तो भाई टायर्स को भी बोलते हैं। ये सीधा जाएगा अभी, अभी और सीधा जाएगा। पहाड़ों से चल रहे हैं जैसे जम्मू कश्मीर में हम चल रहे होंगे। अब भाई नीचे उतर रहे हैं हम लोग। क्या सीन है भाई, क्या लोकेशन भी है। अबे अबे रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा, बच गए फिर से। कभी कभी स्टीयरिंग काम नहीं कर रहा है मेरा, और कुछ नहीं। लोकेशन देखो गाइस, अभी इधर से हम गए थे, आ रहे हैं किधर से। अब पहाड़ों से नीचे उतर गए हैं गाइस। पानी की तरफ चलें। ना मैं सुतत ना है बस। हाँ उठे।
इनका टायर्स देखो भाई, अभी भी जमीन पे धंसे हुए हैं टायर्स, कुछ ज़्यादा ही बड़े हैं भाई। तो गाड़ी को पानी में लेके चलते हैं एक बार। वाह, कितना पानी है यार। चक्का तो गया इधर ही, देखो अंदर से देखोगे, देखो पूरा ब्रह्मांड दिख रहा है। ऊपर जाएं, यहाँ देखो, ज़्यादा अंदर चलेंगे कार में भी पानी आ जाएगा, कार में भी पानी आ जाएगा। उस लोकेशन पे चलें क्या? मगर समय भी हो गया है भाई, देखते हैं, कोशिश करते हैं। अभी भाई क्या है, क्या लोकेशन है यार, कभी इधर आया नहीं भाई, मैं पहली बार आ रहा हूँ इधर। क्या लोकेशन है यार, पीछे जा मेरे भाई, मेरी कार पीछे जा, अब तेरा वीडियो बनेगा, चल आ जा। क्या सीन है अबे, सीन के चक्कर में हमने गाड़ी को फंसा दिया यहाँ पे। लो भाई, फंस गई, लड़ी तो फंसी, पता नहीं कैसे फंस गया यार, कहाँ फंस गया। अबे भाई टायर में, ओहो गलत जगह चला गया यार, अब क्या होगा। तो गाइस गाड़ी काफ़ी गलत जगह फंस चुकी है, कोशिश करते हैं निकालने की, निकाल लेंगे यार, मगर चक्का हट जाएगा, हमें लग रहा है चक्का तो हट जाएगा। ट्रैक्टर अभी यहीं पे है। नहीं निकल रहा है यार, निकल जा मेरे भाई। अबे छोड़ दे यार, काहे पकड़ा है कसके। चपना लिया है लोग, हमें लग रहा है ये वाला कुछ लोकेशन ठीक है। तो गाइस एक ही तरीका है, अब एक ही तरीका है। अब यहाँ से सीधे चलेंगे घर की तरफ। यहाँ पे देखो कितने पत्थर गिरे हुए हैं, हम बोले थे ना एक ही तरीका है अब निकलने का। गलत जगह फंसा दिया था ना मैं। तो वीडियो को पूरा देखना और लास्ट तक देखना भाई, लाइक करना, सब्सक्राइब कर देना, लगा। ठीक है, टाटा बाय बाय।